जा सिमरन, जा जी ले अपनी जिंदगी। जा सिमरन जा। बाबूजी, बाबूजी, थैंक यू बाबूजी, थैंक यू बाबूजी। नहीं चाहिए मुझे आपकी सिमरन, नहीं चाहिए मुझे आपकी सिमरन, ना, नहीं चाहिए। अरे तू पागल तो नहीं हो गया राज? पहले तो तू सिमरन सिमरन चिल्ला रहा था। क्योंकि आपकी सिमरन का बाकी लोगों के साथ भी अफेयर चल रहा है। खबरदार जो किसी ने मेरी सिमरन के लिए कुछ कहा, जान से मार दूंगा। मैंने कहता था कि इसका नाम सिमरन नहीं कुछ और है, और ये तो काजल निकली यार। हाँ, हे हु आर यू? मुझे नहीं पहचाना? इट्स माई वे। स्काई वे। अरे सिमरन, अब तू ही बता दे कि तेरा लफड़ा किससे किससे चल रहा है। हाय गाइस, दिस इज आमिर खान हियर। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ सिमरन सिर्फ मेरी, सिर्फ मेरी। अरे सिमरन, अब तू ही बता दे और कितने लोग बाकी हैं। बाबूजी, सिमरन सिर्फ मेरी है, ना वो इसकी है ना तो उसकी, वो सिर्फ मेरी है। बाबूजी, बाबूजी, ये तीनों मेरे बाबूजी, बाबूजी, बाबूजी। पानी से आग न बुझी तो मैं खाने की तरफ चल निकला। सोचा शिकायत करूं तेरी खुदा से। बकवास बंद कर बे। यहाँ पे तेरी शायरी सुनने के लिए नहीं बैठा हूं। मुझे सिर्फ मेरी काजल चाहिए बस। देखा बाबूजी, सिमरन ने मुझे धोखा दे दिया। बाबूजी, सिमरन ने मुझे धोखा दे दिया। अरे सिमरन, अब तो बता दे कि तू किससे प्यार करती है। अरे नहीं, बहुत हो गया, अब मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा। सिमरन सिर्फ मेरी है और मेरी सिमरन को मुझसे कोई नहीं छीन सकता। बे कमीनो, थोड़ी सी शर्म करो। बीवी है वो मेरी। तू मेरी बीवी को मुझसे छीनना चाहता है, जान से मार दूंगा। ओए, किस हक की बात कर रहा है? सड़कों पर जाकर विमल पान मसाला बेचता है और मेरी काजल को लेने की बात कर रहा है। मित्रों, भाई और बहनों, अब यह निर्णय आपको लेना है। अरे मोदी जी, वो मेरी सिमरन है, कोई द्रौपदी नहीं कि लोगों में बांट दूं।